वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं फिर आपके लिए लाई हूँ एक डिलीशियस रेसिपी, ओरियो की डिज़र्ट। पिछली दफ़ा मैंने आपको कैंडी की डिज़र्ट बताई थी, आज मैं ओरियो की डिज़र्ट बना रही हूँ बच्चों की फरमाइश पे। जिसके लिए हमें ओरियो के 5 पैकेट चाहिए, कंडेंस मिल्क चाहिए, फ्रेश क्रीम चाहिए। यहाँ पे फ्रेश क्रीम मैंने 2 डब्बे लिए हैं और मिल्क पाउडर चाहिए। आइए ब्लेंडर लेते हैं, इसमें सारे बिस्किट डाल देते हैं। ये देखिए, ये बिस्किट हमने चूरा कर दिया है। अब हम क्रीम तैयार करेंगे। पहले क्रीम डालेंगे, क्रीम डाल दिए। अब कंडेंस मिल्क डालेंगे। आपको जितनी क्रीम डालनी है उसी क्वांटिटी के हिसाब से आपको कंडेंस मिल्क भी डालना है। मिल्क पाउडर डालेंगे 3 टीस्पून थे। अच्छे से विप करेंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से विप करेंगे ताकि इसमें लम्स नज़र ना आए मिल्क पाउडर का। अब ब्लेंडर में भी कर सकते हैं, उसमें भी अच्छी तरह से विप हो जाएगा। ऐसे भी कर सकते हैं। इसमें हमने डाला था क्रीम, कंडेंस मिल्क और मिल्क पाउडर। और कुछ नहीं जाएगा। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है, लेकिन हाँ, ये ठंडा होने में बहुत टाइम लेती है। आप इसे रात में बनाएं। अगर सुबह में खानी है तो या सुबह में खानी है रात को बना के रखें। अगर रात में खानी है तो सुबह में बना के रखें, क्योंकि इसे 6 से 7 घंटे लगते हैं बिल्कुल तैयार होने में। आप इसको आइसक्रीम की तरह भी खा सकते हैं, इसको फ्रीज़र में रख के। और अगर आपको डिज़र्ट की तरह खाने हैं तो आप इसको लीजिए, फ्रिज में रख दीजिए। अच्छे से विप हो चुकी है। ये विप हो चुकी है। अब हम यहाँ पे 2 कटोरियाँ ले लेंगे। इनमें हम अच्छी तरह से नीचे की तह में बिस्किट लगाएंगे। देखिए, ये दोनों बिस्किट की लेयर सेट हो चुकी है। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे। इसको सेट करेंगे। सेट हो गई। अब फिर इसके ऊपर ये बिस्किट का चूरा डाल देंगे।
दोनों में हमने बिस्किट की लेयर फिर से लगा दी है। अब इसमें क्रीम डालेंगे फिर से। इसको सेट करेंगे। देखिए हमारा मज़ेदार ओरियो डिज़र्ट तैयार हो चुका है। ये दिखने में जितना यमी लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। इसे फ्रिज में रख देंगे 4 से 5 घंटे के लिए सेट होने के लिए। उसके बाद आप शाम में, ये इफ्तार में अपने बच्चों को, अपने बड़ों को, अपने अजीज़ों को सर्व करें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। इंशाल्लाह मैं आपको दूसरी रेसिपी के साथ मिलूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।